जय श्री कृष्ण दोस्तों। तो हैप्पी जन्माष्टमी। इस जन्माष्टमी हम कृष्ण भगवान के लिए भोग बनाते हैं और भोग पंचामृत के बिना अधूरा है। तो इसमें डालेंगे शहद, घी, मिश्री, दही और दूध। आप इसका मेजरमेंट कैप्शन में देख सकते हो। पंचामृत बहुत ही हेल्दी होता है और ये प्रसाद तुलसी के पत्ते के बिना अधूरा है। तो हम तुलसी का पत्ता डाल के इसको पूरा करेंगे। मंदिरों में इसी प्रकार से बनाया जाता है। एक बार ज़रूर ट्राई करना। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब टू द चैनल फॉर मोर। थैंक यू।